कौन सा पक्षी अक्सर बुद्धिमत्ता के प्रतीक के रूप में देखा जाता है? ए उल्लू, बी कौवा, सी गरुड़, डी तोता। कौन से जानवर की गर्दन के आसपास रियाल होता है? ए शेर, बी बाघ, सी हाथी, डी जेब्रा। कौन सा पक्षी सुबह जल्दी जोर से आवाज करने के लिए जाना जाता है? ए गरुड़, बी तोता, सी मुर्गा, डी कौवा। Answer this question in comment box.